आपने मुर्गा बहुत खाया होगा, पर आज खा के देखना। ले मैं मुर्गा बनाऊंगा कढ़ाई में। साथ में आ गए एग करी भाई, इन्होंने अंडा करी भी बना के रख दिया हमारे लिए कि बोले अंडा करी भी चेक करना। ये देखो भाई, 4 कलर दे सकता हूँ मैं मीट कोई सा भी हो। ये चेक करो भाई। एक तो दाना के जरिए ही वजन बढ़ाता है, वो दाना एक ऐसा आता है तो इसका फटाफट वजन तैयार कर देता है। सरसों का तेल में ये डाल दिया, तो इसको जलाना जरूरी है। ये जिस तरह से ये दानेदार ग्रेवी इन्होंने बनाई है ना, कोरमा टाइप में अंडा बनाया है यार इन्होंने। ये देखो, तो ये रख देता हूँ। मुझे अंडा करी में क्या डाला है यार, सही बताना क्या डाला है इसमें।